दोस्तों हाल ही में हुए अहमदाबाद प्लेन क्रैश में आपने बोइंग 787 ड्रीम लाइनर का नाम सुना। बोइंग और एयरबस दोनों ही फ्लाइट में डिजाइन, सिस्टम और कॉकपिट लेआउट का अंतर देखा जाएगा। चलिए आइए जानते हैं इसके बारे में। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बोइंग जो कि एक अमेरिकन कंपनी जबकि एयरबस यूरोप की कंपनी। बोइंग फ्लाइट में योग कंट्रोल सिस्टम यूज होता है जबकि एयरबस फ्लाई बाय फायर यू टेक्नोलॉजी यूज करता है। बोइंग विमानों में नोज का हिस्सा नुकीला और तेज होता है जबकि एयरबस विमानों में नोज गोल और फ्लैट होता है। बोइंग विमान कॉकपिट को पायलट फ्रेंडली माना जाता है जो कि मैनुअली कंट्रोल होते हैं। एयरबस विमानों को कॉकपिट ज्यादा यूज होते हैं। बात करें अगर इनकी विंडो की, बोइंग फ्लाइट की विंडो लंबी जबकि एयरबस फ्लाइट की विंडो चौड़ी होती है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा।